All set now. Yes, sir. So good morning, everyone. So we are again going to touch upon few topics from unit number 3. And for next 3 hours, so we'll be having discussions on some issues related to sampling. We'll just, as usual, take a quick look over the curriculum. As you can see, these are the topics on cards for today's discussions. This is your unit number 3. Unit number 3, data collection analysis. So in our previous 2 lectures, we are done with this entire part, as you can see. So these topics I have already covered. And now I have been requested to deal with these topics. And as you can see, I have already highlighted the topics which I am going to cover today. So today's discussions will be focusing more on issues related to sampling, and specifically we'll be having discussions on various sampling techniques, then need for sampling, along with that the important issue, that is how to determine your sample size. Then these are again the methods: simple random sampling, SRS, then cluster sampling, stratified sampling, and along with this we have got total 8 types of sampling techniques. So again, I am going to deal with these 8 sampling techniques. As you can read over here, 8 types of sampling techniques we are going to touch upon. So before getting into our discussion, we'll just try to clear up our mental map. These are the sequential steps we typically follow while conducting a survey-based research study. So we typically start our research journey with topic selection, followed by title fixation, and then research problem statement, along with that objective statements and hypothesis formulation part. Then preparing our research questions that we are contemplating to address, along with that selection of your research design, followed by your designing of questionnaire that we are already we have already covered. Then followed by reliability and validity testing that we covered yesterday only, and immediate after that we talk about sampling. So this is what I told you, ki this is considered as your desk work. Ghar mein baith ke jo hum log kar sakte hain, this is your desk work, and this is supposed to be the last step of your desk work before throwing yourself into actual field for data collection purpose. So this is what is called as your field work. And then again, after collecting data, we strive to focus on processing our data, that is analysis, and then report writing part. So as you can see, sampling is the last step in your desk work. Means before moving into actual field, you are supposed to work upon sampling considerations. So this is how I have organized my today's presentation. So as you can see, we are going to have discussions on sampling in these 6 apparent sections. The first section, we'll just try to acquaint ourselves with commonly used terminologies in the context of sampling. The second step, we'll be having discussions on need of sampling. Third section, we will cover a couple of principles with regard to sampling. Then fourth section, we will have discussions on sample design. Then fifth part, that is sample size determination part. So some sort of computations are there. And then eventually we'll be having discussions on sampling techniques. So this is the flow. Ye three topics isi order mein hum log cover karne ki koshish karenge aane wale 3 ghanton mein. Hum log pehle section mein move ho rahe hain. And in this first section, we'll be having discussions on some commonly used terminologies or concepts in sampling. शुरू करने से पहले just clear कर देता हूँ कि sampling ये जो issue है, ये आपके social sciences में या फिर commerce management हो या फिर आपके interdisciplinary के subjects हो, यहाँ पे ये research scholars sampling को लेके कुछ काम करते हैं इंटरडिसिप्लिनरी।
और इन शॉर्ट ये जो प्रोजेक्ट्स होते हैं ये सर्वे बेस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट्स होते हैं। तो जहां जहां सर्वे इन्वॉल्व है वहां पे सैम्पलिंग के कंसिडरेशन आते हैं अलॉन्ग विथ दैट। ऐसी बात नहीं है कि साइंस बाद में टेक्नोलॉजी मेडिसिन इन जनरल लाइफ साइंसेस इवन ये रिसर्च स्टडीज में भी सैंपलिंग के कंसिडरेशन आते हैं। ऑल दिस रिसर्च स्टडी बेसिकली कंडक्ट देयर रिसर्च स्टडी बाय रिसोर्टिंग टू सम सॉर्ट ऑफ एक्सपेरिमेंटेशंस। और सैम्पलिंग ये एक ऐसा इश्यू है कि जो सर्वे बेस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट में भी इसके एप्लीकेशंस है और एक्सपेरिमेंट बेस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट्स में भी एप्लीकेशंस है। और हमारे आज के जो 3 घंटे के डिस्कशन चलेंगे हमारा ओरिएंटेशन इस तरफ रहेगा। We'll try to have discussions on sampling with regard to the survey-based research projects. हाँ, intermittently मैं थोड़े बहुत inputs experiment-based research projects को लेके दूंगा, but the core focus area will be on survey-based research project, क्योंकि आपका syllabus अगर आप check करें तो वो context ध्यान में रखते हुए डिस्कशंस रहेंगे, वो खास करके सर्वे बेस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट्स में सैम्पलिंग को लेके कौन से डिसीजंस लेने होते हैं उसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। सो आई होप इट इज क्लियर नाउ। तो हम लोग अभी कुछ टर्मिनोलॉजीज देखते हैं, 5 से 6 टर्मिनोलॉजीज जो सर्वे बेस्ड रिसर्च प्रोजेक्ट में हम लोग कॉन्टेक्स्ट के अपने सैम्पलिंग के कॉन्टेक्स्ट में यूज करते हैं। द फर्स्ट टर्म इन लाइन इज योर टारगेट पॉपुलेशन, और टारगेट पॉपुलेशन को ही यूनिवर्स कहा जाता है। टारगेट पॉपुलेशन इज ऑल्सो कंसिडर्ड एज योर यूनिवर्स। एंड टारगेट पॉपुलेशन का उल्लेख जो है ये आपके रिसर्च स्टडी के टाइटल में ही मिल जाता है। ये जो इश्यू है ये एड्रेस करता है टारगेट पॉपुलेशन कि आप किसका सर्वे कोई सर्वे कर रहे हो, तो स्टूडेंट कर रहे हो, पीजी के कर रहे हो या स्कूल के कर रहे हो, कौन से लेवल के स्टूडेंट्स की आप बात कर रहे हैं, कौन से डिसिप्लिन के स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं, वो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स है या मैनेजमेंट के स्टूडेंट्स है या कॉमर्स के हैं। तो आप जब इन सवालों के जवाब देने की कोशिश करते हो और इसका इसके रेफरेंस से शायद आपको आपके टाइटल में ही मिल जाते हैं, तो उसी को टिपिकली हम लोग टारगेट पॉपुलेशन कहते हैं। तो इन शॉर्ट टारगेट पॉपुलेशन एड्रेसेस हु इज टू बी सर्वेड, कि आप किसका सर्वे करने वाले हैं और आपका सर्वे फॉर्म कौन फिलअप करके देने वाला है उसको हम लोग टारगेट पॉपुलेशन कहते हैं। प्रिसाइजली टारगेट पॉपुलेशन इज द सम टोटल इज द टोटलिटी और एग्रीगेट ऑफ ऑल द आइटम्स और सब्जेक्ट्स दैट यू हैव चोजन टू कंडक्ट योर रिसर्च स्टडी। इट इज अ सम टोटल ऑफ ऑल द सब्जेक्ट्स और एलिमेंट्स और आइटम्स दैट यू हैव चोजन टू कंडक्ट योर रिसर्च स्टडी। जैसे हम लोगों को नागपुर में सपोज हाउस वाइफ्स का स्टडी करना है, तो टारगेट पॉपुलेशन आपको बताना होगा कि हम लोग ये सर्वे कहाँ करने वाले हैं। ऑब्वियसली नागपुर सिटी में है, ओके। किसका करने वाले हैं? तो हाउस वाइफ्स का। और थोड़ा डिटेल में अगर आप चाहते हो तो टारगेट पॉपुलेशन में हम लोग बात करते हैं सम टोटल, टोटलिटी और एग्रीगेट। तो नागपुर सिटी में जितनी भी हाउस वाइफ्स होंगी कलेक्टिवली वो जो एक काउंट आएगा दैट काउंट विल बी कंसिडर्ड एज योर टारगेट पॉपुलेशन। तो टिपिकली सोशल साइंसेस में हम लोग जो रिसर्च करते हैं जिसमें फार्मर्स का स्टडी हो सकता है, हाउस वाइफ्स का हो सकता है, एम्प्लॉयज का सर्वे हो सकता है, महिला बचत गटों के सदस्यों का सर्वे होता है, टीचर्स का सर्वे होता है, स्टूडेंट्स का होता है, तो जनरली हम लोग एक
एक क्या बोलते हैं, एक सब्जेक्ट आइडेंटिफाई करते हैं कि हमारे रेस्पोंडेंट्स कौन रहेंगे, हम सर्वे किससे, सर्वे फॉर्म किससे फिलअप करा लेंगे। तो एक्चुअली हम लोग हमारा टारगेट पॉपुलेशन डिफाइन करने की बात कर रहे हैं। सो नथिंग न्यू अबाउट दिस, यू नो वेरी वेल। और टारगेट पॉपुलेशन जो है ये स्टडी टू स्टडी डिफर करता है। और जैसे मैंने आपको बताया कि आपके बैंक के एम्प्लॉयज का सर्वे कोई कर रहा है, तो कोई टीचर्स का सर्वे कर रहा है, या फिर कोई आदिवासी जो है उनका सर्वे कर रहा है। सो ऑब्वियसली आपका टारगेट पॉपुलेशन जो है वो स्टडी टू स्टडी डिफर करता है। ये कुछ एग्जाम्पल्स है आपके टारगेट पॉपुलेशन के, जिसमें कस्टमर सर्वे इन्वॉल्व होते हैं, या फिर एम्प्लॉयज के सर्वे इन्वॉल्व होते हैं, या कंपनी स्पेसिफिक कंपनी के एग्जीक्यूटिव्स का आप सर्वे कर सकते हो, स्टूडेंट्स का हो सकता है, हाउसवाइफ्स का हो सकता है, फार्मर्स का हो सकता है। तो इस प्रकार से टिपिकली हम लोग हमारे टारगेट पॉपुलेशन के बारे में बात करते हैं। दूसरी जो टर्मिनोलॉजी है वो है सैंपल। सो सैंपल इज नथिंग बट सबसेट और अ स्मॉल ग्रुप दैट यू हैव टेकन आउट फ्रॉम ए लार्जर पॉपुलेशन। टारगेट पॉपुलेशन इज जनरली क्वाइट लार्ज इन नंबर, एंड आउट ऑफ दैट डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन, इफ यू टेक आउट ए स्मॉल लॉट फॉर एग्जामिनेशन पर्पस, दैट स्मॉल लॉट इज टिपिकली कंसिडर्ड एज योर सैंपल। सो सैंपल इज नथिंग बट इट्स अ सबसेट ऑफ योर लार्जर डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन। इवन डे टू डे लाइफ में हम लोग सैम्पलिंग करते हैं, प्रैक्टिस भी करते हैं रहता, कि जैसे घर में सब्जी बनी है तो सब्जी परोसने से पहले महिलाएं जनरली एक चम्मच उसमें से टेस्ट करके देखती है, ये जानने के लिए कि नमक मिर्च और बाकी मसाले ठीक प्रोपोर्शन में सब्जी में पड़े हैं क्या, टेस्ट कैसी आ रही है। तो कढ़ाई में जो पूरा लॉट रखा है दैट इज योर टारगेट पॉपुलेशन, और आपके पास स्पूनफुल लॉट जो है जो आपने टेस्टिंग पर्पज के लिए निकाला है दैट इज कंसिडर्ड एज सैंपल। आप बीमार हो जाते हो, डॉक्टर के पास जाते हो, डॉक्टर आपको ब्लड टेस्ट रिकमेंड करता है, आप पैथोलॉजी लैब में जाते हो, पैथोलॉजी लैब का असिस्टेंट आपके ब्लड का एक सैंपल लेता है। वैसे आप किराना दुकान में जाते हो, आपको 50 kg का एक सैक परचेस करना है गेहूं का, तो आप पूरे के पूरे 50 kg जो गेहूं है उसका एक एक दाना एग्जामिन नहीं करते हैं। हम लोग उसमें से एक हैंडफुल ऑफ मास निकालते हैं, मुट्ठी भर हम लोग उसमें से गेहूं निकालते हैं, उसको एग्जामिन करते हैं और इन्फरेंसेस निकालते हैं कि पूरा 50 kg कैसा है। तो सैक में जो 50 kg है दैट इज योर टारगेट पॉपुलेशन, और आपके मुट्ठी में जो है, जो आपने स्टडी पर्पस के लिए या एग्जामिनेशन पर्पस के लिए निकाला है, दैट स्मॉल लॉट इज कंसिडर्ड एज योर सैंपल। सो नथिंग न्यू अबाउट इट, दिस इज द पिक्चोरियल प्रेजेंटेशन ऑफ टारगेट पॉपुलेशन एंड सैंपल। एज यू कैन सी दिस इज योर टारगेट पॉपुलेशन, दिस इज योर टारगेट पॉपुलेशन विच इज जनरली लार्ज इन नंबर, एंड आउट ऑफ दिस लार्ज नंबर, दिस स्मॉल लार्जर लॉट, यू हैव टेकन आउट अ वेरी स्मॉल लॉट फॉर एग्जामिनेशन पर्पज। सो दिस स्मॉल लॉट दैट इज बिंग डिराइव्ड आउट ऑफ दिस लार्जर लॉट इज कंसिडर्ड एज सैम्पल। सो पुट इट सक्सेंटली, सैम्पल इज अ सबसेट और अ सब ग्रुप ऑफ अ डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन। द नेक्स्ट टर्म इन लाइन इज सैम्पलिंग। सैम्पल और सैम्पलिंग ये दोनों अलग चीजें हैं। ऑब्वियसली स्पेलिंग का तो फर्क है ही, यहाँ पे आईएनजी लग चुका है, एंड यू नो वेरी वेल कि आईएनजी जो है वो कंटिन्यूअस एक्टिविटी को रिप्रेजेंट करता है, ऑन गोइंग एक्टिविटी को इंडिकेट करता है, एंड ऑन गोइंग एक्टिविटीज टिपिकली कंसिडर्ड एज अ प्रोसेस। सो दैट इज बाय सैम्पलिंग इज अ प्रोसेस ऑफ आइडेंटिफाइंग एंड सिलेक्टिंग द सैंपल्स फ्रॉम डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन। एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन, जस्ट फॉर द इलस्ट्रेशन पर्पज, दिस इज माई डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन। ओके, नाउ आई वॉन्ट टू पिक 4 सैंपल्स आउट ऑफ दिस डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन, एंड आई हैव आइडेंटिफाइड दिस 4 एज माई सैंपल्स। द प्रोसीजर दैट आई फॉलोड टू आइडेंटिफाई एंड पिक दिस 4 फ्रॉम दिस लार्जर लॉट, दिस प्रोसीजर इज टिपिकली कंसिडर्ड एज सैम्पलिंग। सो सैम्पलिंग इज मोर अबाउट द टेक्निक ऑफ पिकिंग अप द सैम्पल्स फ्रॉम योर डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन।
उसके बाद नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है, दैट इज सेंसस। सो सेंसस इज नथिंग बट योर कंप्लीट एनुमरेशन जिसको हम लोग कहते हैं। सर्वे जो है तीन लेवल्स पे होते हैं। एक होता है आपका सेंसस सर्वे, दूसरा होता है आपका सैंपल सर्वे, और तीसरा होता है आपका पायलट सर्वे। ये तीन लेवल के सर्वे हैं। द एपेक्स लेवल इज सेंसस। इन सेंसस यू नो वेरी वेल दिस वर्ड, और बचपन से सुनते आ रहे हैं हम लोग। इंडियन गवर्नमेंट हर 10 साल में सेंसस सर्वे करती है इंडिया में, और इस साल होने वाला है वो। तो हमको ये जो कॉन्टेक्स्ट मालूम है सेंसस सर्वे की, इंडिया में जितने भी लोग रहते हैं उनका डेटा कलेक्ट किया जाएगा। कौन सा डेटा है? तो ऑब्वियसली डेमोग्राफिक डेटा हो, जियोग्राफिक हो, या इकोनॉमिक डेटा गवर्नमेंट कलेक्ट करती है, और उसको प्रोसेस करके कुछ पैटर्न्स निकलते हैं, और वो जो फाइंडिंग्स आती है, वो जो पैटर्न्स उभर के आते हैं, वो फिर रिस्पेक्टिव स्टेक होल्डर्स यानी पॉलिसी मेकर्स जो है उनको वो सप्लाई किया जाता है। यानी क्या, ये डिसीजन मेकिंग में आपकी पॉलिसीज अगर कुछ फ्रेम करनी है आपको, तो उसके लिए ये डेटा आपको काम में आता है। तो ये कॉन्टेक्स्ट हम लोगों को मालूम है। तो सेंसस इज नथिंग बट कंप्लीट एनुमरेशन। आपके डिफाइंड टारगेट पॉपुलेशन में, जितने भी सब्जेक्ट्स है, उन सबका अगर आप आपके सर्वे में समावेश करते हो, तो दैट इज कंसिडर्ड एज योअर सेंसस सर्वे। द सेकंड इज योअर सैंपल सर्वे। सैंपल सर्वे मीन्स आउट ऑफ दिस टारगेट पॉपुलेशन यू हैव टेकन आउट अ स्मॉलर लॉट फॉर एग्जामिनेशन पर्पज। ओके, जैसे अभी हाउसवाइफ का जो हम लोग एक एग्जाम्पल कंसिडर कर रहे थे, तो नागपुर में 7 लाख हाउसवाइफ से, सपोज नागपुर सिटी की पॉपुलेशन, जहां तक मेरा नॉलेज है अकॉर्डिंग टू सेंसस सर्वे 2011, ये कुछ 33.5 लाख बताई गई है नागपुर सिटी की पॉपुलेशन, और उसमें से अंदाजे से लगभग 7 लाख के आसपास हाउसवाइफ्स है नागपुर में। तो मैं ये पूरे 7 लाख हाउसवाइफ्स का सर्वे कर लेता हूँ, तो इसको मैं कहूंगा सेंसस सर्वे। अगर ये 7 लाख में से मैं सिर्फ 500 महिलाओं का कुछ प्रोसीजर फॉलो करके सिलेक्शन कर रहा हूँ, और मेरा सर्वे फॉर्म मैं सिर्फ ये 500 पे ही एडमिनिस्टर कर रहा हूँ, देन आई एम एक्चुअली रिसोर्टिंग टू सैंपल सर्वे। और तीसरी लेवल है पायलट। पायलट जैसे हम लोग कल भी बात कर रहे थे कि हमारे हमारे इसका क्वेश्चनियर का ट्रायल रन लेने के लिए एकदम माइक्रो लेवल पे जो हम लोग सर्वे करते हैं, सपोज 30, जैसे कल भी बात हुई थी है, तो इसको हम लोग पायलट सर्वे करते हैं कहते हैं। और पायलट का जो पर्पस होता है वो होता है आपके क्वेश्चनियर का फाइन ट्यूनिंग करना, क्वेश्चनियर का एक ट्रायल रन लेना, सो एज टू रेक्टिफाई द पॉसिबल मिस्टेक्स दैट यू माइट हैव कमिटेड इन द अर्ली स्टेजेस ऑफ योर सर्वे ओनली। सो दीज आर द थ्री लेवल्स ऑफ सर्वे यू कैन से। सो सेंसस, द कीवर्ड फॉर सेंसस इज कंप्लीट एन्यूमरेशन, और उसका मतलब है कि टारगेट पॉपुलेशन में जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उन सबका सर्वे में समावेश करना। देन द नेक्स्ट टर्म इन लाइन इज सिंबॉल्स। देखिए, ये आपका टारगेट पॉपुलेशन है जो जनरली एक बड़ी संख्या में होता है, उसको डिनोट करने के लिए इसकी संख्या अगर आपको मालूम है, तो वो संख्या अभी जैसे मैं हाउस लाइफ की संख्या बता रहा था आपको कि 7 लाख, तो ये डिनोट करने के लिए जो सिंबल हम लोग यूज करते हैं वो होता है कैपिटल एन। सो पॉपुलेशन साइज इज डिनोटेड बाय कैपिटल एन, और सैंपल साइज जो है इट इज डिनोटेड बाय स्मॉल एन, इट इज 7 लाख। और मैं अगर 1,000 महिलाओं का सर्वे कर रहा हूँ, तो ये हो गया मेरा सैंपल साइज। तो सैंपल साइज इज टिपिकली डिनोटेड बाय स्मॉल एन। अभी एक 2 मिनट बात करते हैं कि ये कॉन्टेक्स्ट हम लोगों को क्यों मालूम होना जरूरी है, कि आपका टारगेट पॉपुलेशन इज कैपिटल एन और आपका सैंपल का साइज जो है वो है आपका स्मॉल एन।
हम लोग यहाँ से आगे नेक्स्ट सेक्शन में सैम्पल साइज डिटरमिनेशन की बात करने वाले हैं। उस वक्त हम लोगों को ये दो सिंबल्स का यूज लगेगा, एंड विद दिस इंटेंशन आई थॉट आई मस्ट क्लियर दिस टू सिंबल्स टू यू। उसके बाद नेक्स्ट कॉन्टेक्स्ट है, वो है सैंपल साइज को लेके। स्मॉल सैंपल और लार्ज सैंपल, ऐसे कोई टर्म्स है सैंपलिंग की थ्योरी में। तो आप जैसे देख पा रहे हो स्क्रीन पे कि अगर आपका सैंपल साइज 30 से कम है तो उस सैंपल को आप स्मॉल सैंपल कहते हो, और अगर आपका सैंपल साइज 30 या फिर 30 से ऊपर है तो उस सैंपल को हम लोग लार्ज सैंपल कहते हैं। अभी ये जानना क्यों जरूरी है लार्ज और स्मॉल सैंपल, क्योंकि एक बेसिक क्वेश्चन ये होता है कि आपके पास हाइपोथेसिस है, उस हाइपोथेसिस को आप कौन सी टेस्ट लगाएंगे। और सभी रिसर्च स्कॉलर के मन में ये एक सवाल है जो बहुत बार अनएंसर्ड रहता है, और किताबों में भी ठीक से इस चीज को एड्रेस नहीं किया गया है कि आपने जो हाइपोथेसिस बनाए हैं 7-8 हाइपोथेसिस, हर एक हाइपोथेसिस को शायद अलग टेस्ट लगेगी, तो वो टेस्ट कौन सी आपने अप्लाई करनी चाहिए वहां पे। तो उसको जानने के लिए आपको 4 से 5 पैरामीटर्स मालूम होने जरूरी है। उसमें से ही एक कॉन्टेक्स्ट होता है आपका सैंपल साइज का, तो इसलिए मैं ये थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। सैंपल साइज ये कॉन्टेक्स्ट इसलिए मालूम होना जरूरी है कि आप जो टेस्ट लगाओगे वो टेस्ट आप कौन सी लगाओगे। तो उसमें एक पैरामीटर, 4 से 5 पैरामीटर्स होते हैं उसमें, बेसिस बोलिए आप, कि जो आपको एड्रेस करते कि आपने कौन सी टेस्ट लगानी चाहिए आपकी जो हाइपोथेसिस है। अगर आपका सैंपल साइज स्मॉल है यानी less than 30, और आपका सैंपल साइज लार्ज है, दोनों में से एक पॉसिबिलिटी है, बट मैक्सिमम पॉसिबिलिटी यही होती है, लार्ज पे ही हम लोग ऑपरेट करते हैं, 30 से नीचे जनरली हाँ एक्सपेरिमेंटेशन में होता है ये। अभी बुक्स अगर आप पढ़ोगे तो उसमें ये लिखा गया है कि अगर आपका सैंपल साइज स्मॉल है तो आपने टी टेस्ट अप्लाई करना चाहिए, जिसको स्टूडेंट्स टी टेस्ट भी कहते हैं। ओके, यानी टी टेस्ट जो है वो डेडिकेटेड टेस्ट है स्मॉल सैंपल के लिए, और किताबों में ये लिखा गया है कि अगर आपका सैंपल साइज लार्ज है तो इसके लिए आप जेड टेस्ट अप्लाई करते हो। अभी टी टेस्ट और जेड टेस्ट ये कोई एक एक टेस्ट नहीं है, इसके फ्लेवर्स हैं, इसकी यूनिवेरिएट बाइवेरिएट होती है, टी टेस्ट के भी यूनिवेरिएट बाइवेरिएट होती है, मीन बेस और प्रोपोर्शन टेस्ट भी बेस टेस्ट भी होते हैं ये, पर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज नहीं करूँगा। अभी बात ये होती है कि आप रियल लाइफ प्रोजेक्ट्स अगर देखोगे तो किसी का सैंपल साइज, एक आधे रिसर्च स्कॉलर का सैंपल साइज आपको इफ सपोज 1000 दिखेगा, पर फिर भी वो टी टेस्ट अप्लाई कर रहा है, तो क्या ये सही है? क्योंकि किताबें कहती है कि आप टी टेस्ट तब लगाओगे जब आपका सैंपल साइज छोटा है, पर मुझे लगता है कि ये बंदे ने जिसका सैंपल साइज 1000 है उसने टी टेस्ट लगाई है तो वो सही है। उसका जो कारण है वो ये है कि सिर्फ इतनी इंफॉर्मेशन सफिशिएंट नहीं होती है कि आप कौन सी टेस्ट लगाओगे, इसमें नेक्स्ट लेवल पे आपको ये चेक करना होता है कि आपके पास मीन और एसडी, खास करके एसडी, एसडी का मतलब है स्टैंडर्ड डेविएशन, आपके पास स्टैंडर्ड डेविएशन कौन सा अवेलेबल है। स्टैंडर्ड डेविएशन दो सेंस में होता है, एक होता है पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन और दूसरा होता है सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन। और पॉपुलेशन का जो स्टैंडर्ड डेविएशन है उसको सिग्मा से डिनोट करते हैं, और सैंपल का जो स्टैंडर्ड डेविएशन है उसको स्मॉल एस ये लेटर से डिनोट करते हैं। अभी ये डिसीजन लेने के लिए कि आपका सैंपल साइज अगर स्मॉल हो या लार्ज हो, ये इंफॉर्मेशन से आप टेस्ट कौन सी लगाओगे ये डिटरमाइन नहीं कर सकते हो। आपको ये भी चेक करना होगा कि आपके पास सिग्मा है या फिर स्मॉल एस है। मोस्ट ऑफ द टाइम्स बैरिंग फ्यू एक्सेप्शंस हमारे पास सिग्मा के फिगर्स नहीं होते, पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन हमारे पास जनरली अवेलेबल नहीं होता है, हमारे पास सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन अवेलेबल होता है क्योंकि आपने सैंपल का डेटा कलेक्ट किया है 1000 लोगों का, उसका आप यहाँ पे मीन निकाल लोगे
और उसके नीचे आप फिर एस डी निकाल लोगे। तो हमारे पास ये डेटा सीरीज यूज करके हम सैंपल का एस डी तो आराम से निकाल सकते हैं, और मैक्सिमम टाइम्स हमारे पास ये फिगर्स होती है, पॉपुलेशन के फिगर्स नहीं होते हैं। इसीलिए जब आपके पास सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन है तो फिर हमने टी टेस्ट एडमिनिस्टर करना रिकमेंडेड है जेड टेस्ट ने। और रियल लाइफ में भी आप देखेंगे कि जेड टेस्ट का एडमिनिस्ट्रेशन आपको बहुत कम दिखेगा, आपको टी टेस्ट इज मोर इन वोग एंड मोर इन प्रैक्टिस यू कैन से। एंड द लॉजिक बिहाइंड इट इज दिस, यू टिपिकली हैव दिस एस वैल्यू एंड नॉट सिग्मा वैल्यू। सो दिस इज ओके आई बिलीव। और एक इसमें कॉन्टेक्स्ट आता है कि स्मॉल और लार्ज जो हम लोग बोल रहे थे सैंपल साइज, तो स्मॉल सैंपल के लिए नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट रिकमेंड की जाती है। और लार्ज के लिए पैरामेट्रिक टेस्ट का रिकमेंडेशन होता है। आपने सुन के आपको मालूम होगा पैरामेट्रिक एंड नॉन पैरामेट्रिक, ये जब हमारे फर्दर डिस्कशंस होंगे तो उस वक्त मैं और थोड़ा सा क्लरिफाई कर दूंगा। पर जनरली नॉन पैरामेट्रिक स्मॉल के लिए अप्लाई होती है, पर ये ओनली क्राइटेरिया नहीं है पैरामेट्रिक और नॉन पैरामेट्रिक में से कौन सी टेस्ट का सिलेक्शन करना है। देयर आर सेवरल अदर पैरामीटर्स, अगर चर्चा होगी हमारी आज के लेक्चर के दौरान तो मैं और थोड़ा सा इसको एलैबोरेट कर दूंगा। फॉर द टाइम बीइंग हम लोग डिस्कस कर रहे हैं कि सैंपलिंग से रिलेटेड कौन सी टर्मिनोलॉजीज हम लोग यूज करते हैं। Well, we are down to the next terminology that is a sampling frame. इसको भी मैं समझा देता हूं। Yes, this thing. अभी कॉन्टेक्स्ट जो है हमारे पास वो है हमारा सैंपल जो है ये दो सेंस में होता है। हमारा सैंपल जो है वो एक तो फाइनाइट या फिर जिसको नोन कहेंगे या फिर इनफाइनाइट। या फिर अननोन। Well, मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ। आपका सैंपल जो है एक तो फाइनाइट या फिर इनफाइनाइट हो सकता है। हम लोग जो डिस्कशन कर रहे हैं सम डिस्टर्बेंस एट माय एंड। हम लोग सैंपलिंग फ्रेम के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो हमारा सैंपल जो है वो एक तो फाइनाइट होता है या फिर इनफाइनाइट होता है। फाइनाइट यानी नोन या फिर इनफाइनाइट यानी अननोन। अभी फाइनाइट का मतलब क्या है कि आपके पास आपके सैंपल सॉरी आपका पॉपुलेशन पॉपुलेशन आपका पॉपुलेशन जो है वो एक तो फाइनाइट हो सकता है या फिर इनफाइनाइट हो सकता है।
अभी फाइनाइट का मतलब क्या है? यू हैव डिटेल्स ऑफ योर पॉपुलेशन. इन व्हाट सेंस बॉस कि आपके टारगेट पॉपुलेशन में कितने हैं, आपके टारगेट पॉपुलेशन की संख्या क्या है, वो कौन कौन है, हु आर दे, हाउ मेनी आर दे एंड वेयर आर दे. आपके टारगेट पॉपुलेशन में कौन कौन है, कितने हैं और वो कहाँ है, ये डिटेल्स अगर आपके पास है तो फिर ऐसे पॉपुलेशन को हम लोग कहते हैं फाइनाइट पॉपुलेशन. अगर ये डिटेल्स आपके पास मिसिंग है कि आपको पॉपुलेशन की संख्या के बारे में अंदाजा नहीं है कि कितनी है वो, ओके, कौन है ये तो मालूम है ऑब्वियसली, पर वो कहाँ कहाँ होंगे ये भी अगर आपको मालूम नहीं है तो फिर उस वक्त हम लोग हमारी टारगेट पॉपुलेशन को इनफाइनाइट या फिर अननोन कहते हैं कि इसके बारे में हम लोगों को बहुत ज्यादा जानकारी नहीं है, पर ये साइजेबल नंबर है, बस आपको इसका अंदाजा है. यानी अभी हम लोग जो डिस्कशन कर रहे हैं वो है सैम्पलिंग फ्रेम का. सैम्पलिंग फ्रेम ये जो टर्म है वो अप्लाई होती है यहाँ पे. जब आपको मालूम है कि आपका पॉपुलेशन फाइनाइट है, नोन है, और नॉन, ये तीनों सेंस में आपके पास डिटेल्स है आपके टारगेट पॉपुलेशन के कि वो कौन है, कितने हैं और कहाँ कहाँ है, तो उस वक्त हम लोगों को सैम्पलिंग फ्रेम के बारे में चर्चा करनी थी. सैम्पलिंग फ्रेम जो है वो एक लिस्ट है. सैम्पलिंग फ्रेम इज नथिंग बट अ लिस्ट. लिस्ट ऑफ व्हाट? लिस्ट ऑफ दिस, आपके टारगेट पॉपुलेशन में जितने भी हु है, इसको हम लोग सब्जेक्ट्स या फिर एलिमेंट्स कहते हैं, सब्जेक्ट्स या फिर सैंपल एलिमेंट्स, ओके. तो इसकी जो लिस्ट होती है आपके टारगेट पॉपुलेशन में जितने भी लोग हैं उन सबकी लिस्ट को हम लोग सैंपलिंग फ्रेम कहते हैं. अभी इसमें फिर से दो एस्पेक्ट्स हैं. ये लिस्ट कभी कभी रेडिली अवेलेबल रहती है, रेडिली अवेलेबल होती है या फिर इट इज नॉट रेडिली अवेलेबल. अगर ये रेडिली अवेलेबल है इन पब्लिश फॉर्म तो यू कैन यूज दैट पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट एज योर सैम्पलिंग फ्रेम, एंड इफ इट इज नॉट रेडिली अवेलेबल इन पब्लिश फॉर्म then if you are having these details then you are supposed to prepare it, you are supposed to compile it at your own level. और इसका रेफरेंस तभी लगेगा, आपको ये तभी करना होता है सैम्पलिंग फ्रेम पे काम, जब पहला रिक्वायरमेंट आपका पॉपुलेशन फाइनाइट है और आपके पास ये डिटेल्स है, और दूसरा जब आपका सैम्पलिंग जो है वो रैंडम सैम्पलिंग तरीके से करने वाले हैं उस वक्त आपको ये डिटेल्स हैं. इट इज नॉट एट ऑल कंपल्सरी टू वर्क ऑन योर सैम्पलिंग फ्रेम, बट इफ यू आर हैविंग दिस थिंग देन यू आर सपोज टू चेक वेदर इट इज रेडली अवेलेबल और वेदर यू आर सपोज टू प्रिपेयर इट. एंड बाय यूजिंग दिस सैम्पलिंग फ्रेम वी टिपिकली कंडक्ट रैंडम सैम्पलिंग सर्वे, यू कैन से, जो हम लोग नेक्स्ट सेक्शन में बात करने वाले हैं. अभी सैम्पलिंग फ्रेम के एग्जाम्पल की अगर बात करते हैं, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं कि नागपुर सिटी में कोई इलेक्शन है लोकल लेवल के सपोज, और हम लोगों को कोई एक ओपिनियन पॉल या एग्जिट पॉल सर्वे करना है कि कौन सी पार्टी चुन के आ सकती है. तो उसके लिए नागपुर में जो गवर्नमेंट अथॉरिटीज है ऑन देयर ओन दे मेंटेन दिस पर्टिकुलर लिस्ट विच इज कंसिडर्ड एज योर लिस्ट ऑफ वोटर्स एंड इट इज रेडिली अवेलेबल इन पब्लिश फॉर्म, और ये हर इलेक्शन इससे पहले अपडेट पे होती है. तो आपको लेटेस्ट अपडेटेड लिस्ट मे बी एट योर डिस्पोजल, तो दैट लिस्ट विल बी कंसिडर्ड एज योर सैम्पलिंग फ्रेम फॉर दिस ओपिनियन पॉल. सेकंड वन इज टेलीफोन डायरेक्टरी, मेनी टाइम्स कम्स हैंडी कि यहाँ पे आपके सिटी के जो पॉपुलेशन है, खास करके बीएसएनएल, अगर आप चाहते हो कि बीएसएनएल एक सर्वे करना चाहती है कि उनके लैंडलाइन के कनेक्शंस को लेके उनके सब्सक्राइबर का सेटिस्फेक्शन कैसा है, ये अगर उनको जानना है तो ऑब्वियसली दे हैव गॉट अ रेडिली अवेलेबल प्रिंटेड
list in the form of a telephone directory, and that will be considered as the sampling frame for this example. आपको स्टूडेंट्स लेवल के कोई सर्वे करने हैं तो यूनिवर्सिटी मेंटेन्स एनरोलमेंट लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स, यू कैन से दैट एनरोलमेंट लिस्ट विल बी कंसीडर्ड एज अ सैंपलिंग फ्रेम. आपको इस सपोज चार कॉलेज के स्टूडेंट्स का ही सर्वे करना है तो हर कॉलेज अपने स्टूडेंट्स का डेटा मेंटेन करता है इन द फॉर्म ऑफ अ रोल कॉल, ओके, या फिर एडमिशन नंबर्स होते हैं उनको, और वो भी डेटा कॉलेज अथॉरिटीज, एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज वो मेंटेन करते हैं. तो यू आर सपोज टू रिट्राइव दोस पर्टिकुलर रोल कॉल्स या फिर जो एडमिशन की जो लिस्ट होती है वो, एंड यू आर सपोज टू क्लब टूगेदर द लिस्ट, फोर इंडिपेंडेंट लिस्ट ऑफ फोर कॉलेजेस, सो एज टू गेट अ कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट, एंड दिस कॉम्प्रिहेंसिव लिस्ट विल बी कंसिडर्ड एज यूर सैम्पलिंग फ्रेम. देन द नेक्स्ट एग्जाम्पल इज एम्प्लॉय सर्वे, कि आपको नागपुर सिटी में जो आईटी इंडस्ट्री है उसमें जो एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं उनका आपको कोई सर्वे करना है. तो एवरी एवरी कंपनी मेंटेन्स अ पेरोल ऑफ देयर एम्प्लॉयज, सो यू कैन रिट्राइव दैट पर्टिकुलर पेरोल एंड यू कैन कंबाइंड इट टू हैव योर सैम्पलिंग फ्रेम. कि आपने सपोज 10 आईटी कंपनीज को आइडेंटिफाई किया है और 10 आईटी कंपनीज के एम्प्लॉयज का आप सर्वे करना चाहते हो तो आपके पास 10 यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी पेरोल की. इसका जो कंपोजिट फॉर्म रहेगा दैट विल बी कंसिडर्ड एज योर सैम्पलिंग फ्रेम. उसके बाद नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी है वो है रिप्रेजेंटेटिव सैंपल. आपको ना सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करना जरूरी होता है, और सैंपल अगर रिप्रेजेंटेटिव नहीं किया तो फिर आपको रिजल्ट प्रिसाइज नहीं मिलते हैं. और आपके जो वाइवा होते हैं अलग अलग लेवल पे, पीएटी के दौरान तीन लेवल के वाइवा होते हैं, एक है आपका सिनॉप्सिस का वाइवा, दूसरा प्री सबमिशन वाइवा, और तीसरा जो है वो है आपका फाइनल वाइवा. और खास करके प्री सबमिशन वाइवा और फाइनल वाइवा जो है उसमें एक क्वेश्चन अगर आपने सर्वे किया हुआ है तो फिर एक क्वेश्चन स्वाभाविक है कि आपने आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव कैसे किया, वो प्रोसीजर समझाइए और अपनी सैंपलिंग प्रोसीजर को जस्टिफाई करिए. इस प्रकार के क्वेश्चन जनरली आते हैं. तो उस वक्त एक तो आपको ये कंसेप्ट मालूम होना जरूरी है कि रिप्रेजेंटेटिव सैंपल यानी क्या, और आपने वो सैंपल रिप्रेजेंटेटिव किया है क्या, ठीक है, बिकॉज यू आर सपोज टू जस्टिफाई योर सैंपल कंसिडरेशन. जस्ट अ मोमेंट. Sorry, there was some disturbance at my end. Well, we'll continue. So, मैं बात कर रहा था कि आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव है या नहीं है, ये आपको जस्टिफाई करना जरूरी है. और आपने सैंपल रिप्रेजेंटेटिव नहीं किया हुआ है तो आपके रिजल्ट्स प्रिसाइज नहीं माने जाते हैं. सो जस्ट एज टू अचीव इफेक्टिवनेस और वॉट वी कैन से जस्ट टू इम्प्रूव द एक्यूरेसी ऑफ योर रिजल्ट, यू आर सपोज टू मेक योर सैंपल रिप्रेजेंटेटिव. सो वॉट डज दिस मीन, आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव है या फिर रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, इसका मतलब क्या है? रिप्रेजेंटेटिव का मतलब है कि आपने जो टारगेट पॉपुलेशन डिफाइन किया हुआ है, जस्ट अबाउट, आपने आपका जो सैंपल लिया हुआ है, आपका सपोज टारगेट पॉपुलेशन, दिस इज योर टारगेट पॉपुलेशन. सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करना यानी क्या, आपके टारगेट पॉपुलेशन में मोस्ट ऑफ द टाइम देर इज सम इनहेरेंट हेट्रोजेनिटीज देर. गेटिंग मी? हेट्रोजेनिटी यानी क्या, विविधता. आपका जो टारगेट पॉपुलेशन है इसमें किसी न किसी सेंस में विविधता होती है. वो शायद जेंडर वाइज हो सकती है, या फिर वो इनकम लेवल वाइज हो सकती है, वो मैरिटल स्टेटस वाइज हो सकती है, या फिर वो एजुकेशन वाइज हेट्रोजेनिटी हो सकती है. गेटिंग मी? सो हेट्रोजेनिटी के बहुत सारे पैरामीटर्स हो सकते हैं, चार बताए. तो आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करना इसका मतलब है कि यू आर सपोज टू टेक इनटू कंसिडरेशन दिस पॉसिबल डाइवर्सिटी इन माइंड, एंड यू आर सपोज टू इनकॉर्पोरेट
all these possible heterogeneity in your sample after taking into consideration the nature of your project. ये क्योंकि हेट्रोजेनिटी जो है इसके मैंने जस्ट एग्जांपल बताया है पर ये यस मैम यस मैम सर कैन यू रिपीट दिस प्लीज एक्चुअली योर वॉइस इज ब्रेकिंग व्हेन यू एक्सप्लेन ओके ओके आई एम रिपीटिंग इट. हम लोग बात कर रहे हैं आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव कैसे कर सकते हैं. रिप्रेजेंटेटिव का मतलब है कि आपने जो टारगेट पॉपुलेशन सिलेक्ट किया हुआ है वो टारगेट पॉपुलेशन में कुछ ना कुछ विविधता होती है जिसको स्टैटिस्टिक्स के सेंस में हेट्रोजिनिटी कहते हैं और वो हेट्रोजिनिटी आपने आपके सैंपल में एनकम्पास की है क्या, कवर की है क्या. अगर वो नहीं की है हेट्रोजिनिटी, जस्ट फॉर द सेक ऑफ एग्जाम्पल हम लोग एक सर्वे कर रहे हैं नागपुर सिटी में हाउसवाइफ्स का, ओके? और हम लोगों को मालूम है कि नागपुर में लगभग 7 लाख ऑब्जेक्टिव्स ये हैं टू डिटरमाइन. सर तुमसे आवाज ना मदद कट होतो है. Let me check the connectivity. थोड़ा रिपीट कराल सर 2 मिनटा पूर्वी. हो एक मिनट मैं थोड़ा सा कनेक्टिविटी चेक करतो. आवाज ये तो आया था सर. वेल मैं फिर से रिपीट कर देता हूं इसको जो हम लोग डिस्कस कर रहे थे. मैं सैंपल रिप्रेजेंटेटिव कैसे करते हैं और रिप्रेजेंटेटिव करना क्यों जरूरी होता है, ये दो क्वेश्चन के जवाब देने की कोशिश कर रहा हूं विद द हेल्प ऑफ ए एग्जांपल. हम लोग हाउसवाइफ्स का नागपुर सिटी में एक सर्वे प्लान कर रहे हैं और इसका जो टारगेट पॉपुलेशन है वो है 7 लाख और हमारा ऑब्जेक्टिव जो है वन ऑफ द ऑब्जेक्टिव्स ऑब्वियसली हम लोग जानना चाहते हैं कि यह हाउसवाइफ्स का एवरेज मंथली मोबाइल बिल कितना आता है. इफ सपोज हाइपोथेटिकली दिस इज वन ऑफ द एग्जांपल्स. अभी ये हमारी 7 लाख की पॉपुलेशन है, ओके? हम लोगों को वेरिएबल अंडर कंसिडरेशन जो है वो है एवरेज स्पेंडिंग, एवरेज स्पेंडिंग. और ये जो है डेटा ये आएगा रुपीस में कि ऑन एन एवरेज हाउसवाइफ्स मंथली मोबाइल बिल पे कितना खर्चा करती है रिचार्ज करने में, ओके? अभी यहाँ पे सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करना यानी क्या, आपने 7 लाख में से इफ सपोज सैंपल साइज आपको लेना है 1000 का, अभी आपने क्या किया कि आपके हिसाब से जो भी आपको हाउसवाइफ्स दिख रही है आपके आजू बाजू में या कांटेक्ट में आ रहे हैं आपने उनका सर्वे कर लिया, ओके? 1000 का सर्वे कर लिया और अभी आप ये एवरेज कंप्यूट कर रहे हैं रेस्पोंडेंट 1, 2, 3 अप टू 1000. ये डेटा आपके पास है और आपने इसका एक्स बार निकाल लिया यानी मीन निकाल लिया 1000 का. अभी ये मीन जो आपने कंप्यूट किया है ये कितना रिलायबल है ये आप कैसे जस्टिफाई करेंगे कि आपने ये जो मीन निकाला है वो कितना रिलायबल है, कितना विश्वास रख सकते हैं कि आपने जो ये एक बार निकाला है वो कितना एक्यूरेट है. इसका आंसर जाता है कि आपका सैंपल आपने रिप्रेजेंटेटिव किया है या नहीं किया है. अभी रिप्रेजेंटेटिव कैसे करेंगे, हाउसवाइफ्स में विविधता चेक करनी होगी हम लोगों को आफ्टर टेकिंग इनटू कंसिडरेशन द वेरिएबल अंडर कंसिडरेशन. विविधता यहाँ पे रुपीस की बात हो रही है, स्पेंडिंग की बात हो रही है, तो आपको यहाँ पे ये हाउसवाइफ्स का
हाउसहोल्ड इनकम जो है वो ध्यान में लेते हुए आपको इसके तीन हिस्से बनाने होंगे, जैसे आपको लोअर इनकम ग्रुप, मिडल इनकम ग्रुप और हायर इनकम ग्रुप। ये तीनों महिलाओं का इस 1,000 के सैंपल में जब आप समावेश करोगे तो शायद आपको एवरेज बिल मिल जाएगा। अगर आप जिस कॉलोनी में रहते हैं या फिर जो महिलाएं आपके कांटेक्ट में हैं, वो आप इसमें से जिस किसी स्टेटा को बिलोंग करते हैं वो उसका ही सर्वे हो जाएगा, तो ये जो निकलेगा वो शायद प्रिसाइजली एक पर्टिकुलर सेक्शन का निकलेगा। पर आपको इन जनरल नागपुर सिटी के हाउसवाइफ के बारे में कमेंट करना है, रेडी में, दैट इज व्हाई यू आर सपोज टू कवर द एंटायर पॉसिबल हेट्रोजीनिटी। वो ज्योग्राफिक हो सकती है या फिर डेमोग्राफिक सेंस में हो सकती है, देन एंड ओनली देन योर सैंपल विल बिकम रिप्रेजेंटेटिव। अभी ये सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करना क्यों जरूरी है उसके बारे में बात करते हैं। वही हाउसवाइफ वाला ही एग्जाम्पल कंसिडर करते हैं। हमने 1,000 महिलाओं का सर्वे किया, ओके, हमारा सैंपल साइज है 1,000। मैंने ये 1,000 महिलाओं को पूछा कि आपका मंथली मोबाइल बिल कितना है, और मैंने उसका एक एवरेज निकाल लिया। एक बार 1,000 का सर्वे करने के बाद ये एवरेज आया है, इफ सपोज 240 रुपये, ओके। अभी मैंने यही सर्वे फिर से रिपीट किया क्योंकि हमारा कैपिटल एन है 7 लाख। अभी पहली बार जब मैंने ये सर्वे किया था तो ये 1,000 महिलाओं को मैंने अभी छोड़ दिया, और बचे हुए 7 लाख जो है, 7 लाख में से 1,000 छोड़ के उसमें से फिर से मैंने एक फिर से दूसरा सर्वे किया, यानी यहाँ पे N1 लिया था हमने, अभी मैं ले रहा हूँ N2 का दूसरा सैंपल 1,000 का, ओके। फिर से मैंने फ्रेश 1,000 महिलाओं को पूछा कि आपका मंथली मोबाइल बिल कितना आता है, यहाँ पे फिर से मुझे एक एवरेज आ जाएगा। इसको मैं कह रहा हूँ X बार 1, इसको मैं कह रहा हूँ X बार 2। तो सवाल ये है कि क्या ये सर्वे फिर से रिपीट करने के बाद आपका मंथली मोबाइल बिल क्या फिर से ये आएगा, यही फिगर आपको यहाँ मिलेगी क्या? अनम्यूट करके बता सकते हैं आप मुझे क्या ये सेम मीन हम लोगों को यहाँ पे मिलेगा? नो करेक्ट। ये जरूरी नहीं है कि ये सेम मीन हम लोगों को मिले, रेडी में, देर इज वेरी पॉसिबिलिटी दैट कि ये मीन डिफरेंट ही आएगा। प्रिसाइजली 240 तो पक्का नहीं आएगा, ओके। अभी मैंने फिर से यही सर्वे रिपीट किया, एक फ्रेश सैंपल लिया फिर से, ये जो 2,000 पहले लिए है इसको छोड़ के फिर से एक फ्रेश सैंपल लिया मैंने एंट्री का, और फिर मैंने ये 1,000 का X3 बार निकाला। तो फिर से सवाल ये है कि क्या ये X3 बार इससे मैच होगा या फिर इससे मैच होगा क्या? फिर से ये जरूरी नहीं है कि X3 बार एक तो इससे या फिर इससे मैच होगा, ये फॉर श्योर और कोई तो भी तीसरी फिगर आएगी, ठीक है। अगर ये सर्वे आप बार बार रिपीट कर रहे हो और हर बार अगर ये फिगर्स कॉन्ट्रास्ट में जा रही है, जैसे यहाँ पे 240 आया है, इफ सपोज यहाँ पे 110 आया है और यहाँ पे इफ सपोज 570 रुपये आया है, तो फिर मानेंगे कैसे कि ये तीनों फिगर्स में से सही फिगर कौन सी है? और ये ऐसे फिगर्स तब आते हैं जब आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता है। जब आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव होता है तो ये X बार 1, X बार 2, X बार 3 ये शायद अलग आ सकते हैं, पर इसमें से जो डिफरेंस है X बार 1, X बार 2, X बार 3 का, ये कम रहता है। जैसे यहाँ पे ये पहली बार 240 आया है तो शायद ये 222 रुपये आएगा, ऐसा कुछ तो भी आएगा, प्लस एक पास में, और इसीलिए सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करना जरूरी होता है। अगर सैंपल रिप्रेजेंटेटिव नहीं है तो आपका जो मीन आपने कंप्यूट किया है ये रिलायबल नहीं माना जा सकता है। सो दिस इज द इम्पोर्टेंस ऑफ मेकिंग योर सैंपल रिप्रेजेंटेटिव।
सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करने के तीन तरीके हैं। पहला है कि आपने जो टारगेट पॉपुलेशन डिफाइन की है उसमें से ही सैंपल का सिलेक्शन करना, एंड क्वाइट लॉजिकल, क्वाइट ऑब्वियस, तो आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव हो जाता है। दूसरा है क्रॉस सेक्शन लेना आपके टारगेट पॉपुलेशन का, कि आपके टारगेट पॉपुलेशन में जो भी विविधता है वो विविधता आपने आपके सैंपल में उतार लेनी चाहिए। जिसमें बता दो आपको कि गलतियां कहाँ होती हैं, जैसे आपने टाइटल में मेंशन किया है कि यू आर सपोज टू कंडक्ट रिसर्च स्टडी सपोज ऑन फार्मर्स, और ये आपको विदर्भ लेवल पे सर्वे कंडक्ट करना है, और आपको भी मालूम है आप विदर्भ अगर है तो यहाँ पे 11 डिस्ट्रिक्ट प्लेसेस हैं, अभी गलतियां कहाँ पे होती हैं, ये 11 डिस्ट्रिक्ट्स है 1, 2, 3 up to 11। अभी रिसर्च स्कॉलर क्या करता है कि ये 11 में से कोई दो या तीन लेता है, कि नागपुर जहाँ पे मैं रहता हूँ तो यही पे ले लेते हैं यार यहाँ के सैंपल्स, फिर दूसरा इफ सपोज छठवें नंबर का डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पे कोई पहचान का है तो रहने खाने सुविधा की उसकी सुविधा हो जाएगी, तो वो इसमें से आपने लिखा क्या है टाइटल में कि विदर्भ, तो आपको पूरे के पूरे विदर्भ के जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से सैंपल लेना अपेक्षित है, अदरवाइज आप दो या तीन लोगे इसमें से तो आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव नहीं कहलाएगा, और वो जो रिजल्ट्स आएंगे वो सिर्फ ये दो दो डिस्ट्रिक्ट्स के आएंगे ना, पर आपको रिजल्ट्स किसके बारे में मेंशन करते हैं, क्योंकि फाइंडिंग जब आप लिखोगे तो आपने वाले कि विदर्भ के बारे में आप कमेंट करने वाले हो तो आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव नहीं है जब आप सिर्फ सिलेक्टेड ज्योग्राफिक पॉकेट में जा रहे हो। तो ये विविधता जो मैं बोल रहा हूँ बार बार, हेट्रोजेनिटी, वो ज्योग्राफिक सेंस में हो सकती है या फिर डेमोग्राफिक सेंस में भी हो सकती है, तो वो आपको कवर करना अपेक्षित होता है। तीसरा जो कॉन्टेक्स्ट है, जैसे मैंने क्रॉस सेक्शन के बारे में आपको बताया कि ट्राई टू कवर एंटायर पॉसिबल हेट्रोजेनिटी इन योर सैंपल। थर्ड कॉन्टेक्स्ट जो है वो है, ये वुमन एसएचजीस का सर्वे करना है, ये तीन डिस्ट्रिक्ट प्लेसेस में नागपुर, वर्धा और चंद्रपुर। अभी इसके लिए सैंपल रिप्रेजेंटेटिव कैसे करेंगे, तीसरा जो मैं डायमेंशन बता रहा हूँ सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करने का, तो आपका टारगेट पॉपुलेशन जो है यानी एन, उसकी संख्या है 6000। ओके, अभी ये 6000 टोटल है, एग्रीगेट टोटल ऑफ थ्री डिस्ट्रिक्ट, नागपुर, वर्धा एंड चंद्रपुर। अभी आपको ये चेक करना होगा कि ये 6000 में से नागपुर में कितने हैं, 6000 में से वर्धा में कितने, और 6000 में से आपके चंद्रपुर में कितने हैं। एंड इफ दिस कंपोजिशन इज 40%, 30% एंड 30%, कहते हैं ये 6000 का अगर ब्रेकअप, जिसको पॉपुलेशन कंपोजिशन कहते हैं, ये ब्रेकअप अगर 40% 30% 30% है, तो आप जो सैंपल लेने वाले हो, इफ सपोज आपका सैंपल 1000 का है, तो इसका ब्रेकअप जो है नागपुर में आप कितने सैंपल्स लेंगे, 1000 का 40% यानी नागपुर से आपके 400 आने चाहिए, वर्धा से 300 और चंद्रपुर से 300, तो शायद आपका सैंपल रिप्रेजेंटेटिव हो जाएगा। लॉजिक क्या कहता है यहाँ पे कि जब आप ग्रुपिंग करते हो तो ग्रुप के साइजेस जनरली इक्वल नहीं होते हैं, वो अनइक्वली होते हैं, तो कॉमन लॉजिक ये कहता है कि जहाँ पे संख्या ज्यादा है ग्रुप में वहां से सैंपल्स ज्यादा निकालने चाहिए, और जहाँ सैंपल यानी पॉपुलेशन का साइज छोटा है वहां से सैंपल्स भी कम निकालने चाहिए, दिस इज द कॉमन लॉजिक। कुछ रिसर्च स्कॉलर्स इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कर देते हैं, जैसे ये 1200 अगर है तो ये 400 400 400, नथिंग रॉन्ग अबाउट इट, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो गलत तरीका है, पर सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करने के लिए जो लॉजिक बताया गया है कि जहाँ ज्यादा संख्या में पॉपुलेशन है वहां से ज्यादा सैंपल्स निकालने चाहिए, तो टारगेट पॉपुलेशन सॉरी आपके सैंपल रिप्रेजेंटेटिव करने को लेके हम लोगों ने अभी चर्चा की है। अभी तक जो डिस्कशंस हुए हैं उसमें अगर कुछ डाउट्स होंगे तो पूछ लीजिए, फिर मैं नेक्स्ट सेक्शन में मूव होता हूँ।
Which question, sir? Sir, excuse me, sir. Hello. Sir, I have a doubt regarding this Z test. You said that Absolutely. if the sample size is more than 30, then generally Z test is applied. But as we know that we are doing on the basis of SD of sample, so we cannot get for the data for population. So it is better to means most of the times only T test is done. ज्यादा करके टी टेस्ट ही होती है और जेड टेस्ट राइट जब कम होती है तो सर व्हाई टू स्टडी अबाउट इट देन जेड टेस्ट. जेड टेस्ट मैडम जहां पे स्टैंडर्ड्स अवेलेबल है खास करके मेडिसिन फार्मेसी इसमें ना स्टैंडर्ड्स अवेलेबल होते हैं कि ओके सर जैसे पल्स ओके. रेट की मैं कल बात कर रहा था कि 72 का पल्स रेट है। 72 क्या है? वो मीन है, यानी दुनिया में जितने भी जिंदा लोग हैं उसको यूनिवर्स कहा गया है, तो उसका मीन लिया गया है। और ये लॉन्जिट्यूडिनल होती है स्टडीज। लॉन्जिट्यूडिनल का मतलब है कंटिन्यूअस ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, पिछले 100 साल से ये चल रहा है तब जाके 72 का परिमाण बना है। अभी आपके पास मीन है तो फिर स्टैंडर्ड डेविएशन भी आ जाएगा, और वो स्टैंडर्ड डेविएशन जो होगा वो पॉपुलेशन का होगा। ठीक है सर, यानी हाँ, वन लाइन इसका आंसर ये है कि जहां पे स्टैंडर्ड्स अवेलेबल होते हैं वहां पे जब टेस्ट करते हैं, थैंक यू सर. पर हमारे सोशल सर्वे जो होते हैं उसमें बहुत बार स्टैंडर्ड्स अवेलेबल नहीं होते हैं हाँ यस सर, ओके, माय उसमें डाउट इज फिर। क्लियर सर, डाउट इज हाँ क्लियर, थैंक यू सर. ओके मैम, एनी अदर क्वेश्चन? सर आप कुछ पूछ रहे थे शायद, मुझे एक टाइम पे दो वॉइसेस आई थी। हाँ सर, मला विचारायचं आहे तुम्हाला सोशल हाँ सायन्स सर, सर्वे मध्ये सर 400-500 आपले सॅम्पल्स राहतात, 400 च्या वरचे पीएचडी करता नाही, तर ते आपण मग झेड टेस्टच आपल्याला करायची का? नाही, मी एक्सप्लेनेशन असं दिलं आहे त्याला की सोशल सायन्सेस मध्ये आपण जनरली आता टी टेस्ट, या दोनच टेस्ट नाही है ना, बाकीच्याही टेस्ट है। वो तुम आहे जो बरोबर. हाइपोथेसिस जो है वो हाइपोथेसिस का ड्राफ्ट क्या है वो एक बार चेक करना होगा। इसमें ना कौन सी टेस्ट लगानी है उसके 5 पैरामीटर्स होते हैं, उसमें से सिर्फ मैंने एक अभी डिस्कस किया है कि सैंपल साइज अगर है तो क्या ऑप्शन अवेलेबल है, उसको लेके सिर्फ एक छोटी चर्चा मैंने की है। पर ये अच्छा कंक्लूसिव चर्चा नहीं है कि टी टेस्ट है और जेड टेस्ट ही है, इसके बाद भी बाकी पैरामीटर्स होते हैं, जैसे पैरामेट्रिक नॉन पैरामेट्रिक का मैंने उल्लेख किया था। आपके पास मीन है या प्रोपोर्शन है, आपके पास आप कंपैरेटिव स्टडी कर रहे हो या फिर आप रिलेशनशिप की स्टडी कर रहे हो, या फिर आप इम्पैक्ट निकाल रहे हो, या फिर आप प्रेडिक्शंस कर रहे हो, आप एग्जैक्टली क्या करना चाहते हैं वो भी तो पैरामीटर्स होते हैं कि कौन सी टेस्ट आपको अप्लाई करनी है। कुछ का इम्पैक्ट निकालना है, जैसे प्री पोस्ट कि आपने एक ही सैंपल के 2 बार रीडिंग लिए हैं, एक एक चीज करने से पहले और एक चीज करने के बाद, जिसको प्री और पोस्ट कहते हैं। तो आपका नेचर एक बार चेक करना होता है कि हाइपोथेसिस में आपने क्या लिखा हुआ है और रिसर्च डिजाइन आपने क्या फॉलो किया है। आप करना क्या चाहते हो, कंपैरिजन करना चाहते हो, कंपैरिजन किसका, मेल फीमेल का करना चाहते हो, या फिर आप मिडल इनकम ग्रुप, हायर इनकम ग्रुप, लोअर इनकम ग्रुप, यानी यहाँ पे आपके पास कंपैरिजन कितने का है, 2 ग्रुप का है या 2 से ज्यादा ग्रुप का है। ये कुछ पैरामीटर्स होते हैं जो ध्यान में रखते हुए टेस्ट का सिलेक्शन होता है, और वो वैसे इतने कम समय में, क्योंकि मेरा वो एजेंडा भी नहीं है ना, आज मुझे वो टॉपिक नहीं दिया गया है, पर सैम्पलिंग के कॉन्टेक्स्ट में लार्ज और स्मॉल ऐसी कोई टर्मिनोलॉजी होती है और उसका मालूम होना क्यों जरूरी होता है, ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा था। और मेरे सेशंस के बाद शायद आपके हाइपोथेसिस टेस्टिंग के सेशंस लाइन अप है, उस पर शायद और कुछ गहराई से चर्चा हो सकती है आपके। ओके सर, थैंक यू. हेलो सर, हेलो यस मैम, सर. हाँ हाँ सर, मैम, स्ट्रॅटिफाइड सॅम्पलिंगचा याच्यामध्ये कसा आपण उपयोग करू शकतो? हाँ, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग बद्दल मैडम मी बोलतो साहेब, आपले आजचे 5 सेक्शन्स आहे। पहिल्या सेक्शन मध्ये मी फक्त टर्म्स सांगितले आहे सैम्पलिंगशी रिलेटेड। सैम्पलिंग टेक्निक नावाचा आपला आजचा 5वा सेक्शन आहे, त्यात मी कॉम्प्रेहेन्सिवली स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग बद्दल बोलणार आहे। चालेल सर. आणि सर मला एक विचारायचं होतं, माझा आता टॉपिक जो आहे तो पब्लिक लायब्ररीशी रिलेटेड आहे, म्हणजे महाराष्ट्रातल्या सर्व पब्लिक लायब्ररी मधल्या ए आणि बी ग्रेडच्या पब्लिक लायब्ररी साठी डिझास्टर मॅनेजमेंट हा माझा टॉपिक आहे. तर याच्यामध्ये आता हे जे तुम्ही मला सांगितलं, म्हणजे आता तुम्ही जे शिकवलं मला रिप्रेझेंटेटिव्ह सॅम्पलिंग,
तर त्याच्यामध्ये मला संपूर्ण महाराष्ट्रातल्या पब्लिक लायब्ररी मधील ज्या ज्या स्टेटमध्ये जास्त लायब्ररीज आहेत त्या लायब्ररीना गृहित धरून पॉप्युलेशन सॅम्पल माझं मी म्हणजे पर्सेंटेज माझे घेतले पाहिजे हो घ्यायला पाहिजे आयडियली. आणि याच्यामध्ये एक कॉन्टेक्स्ट हा लक्षात घ्यायचा, इथे सॅम्पलिंग फ्रेम बनू शकते तुमची, म्हणजे ए आणि बी कॅटेगरीच्या लायब्ररीच्या म्हणता आहात तुम्ही, त्याची लिस्ट तुम्ही सहज बनवू शकाल किंवा ती अवेलेबल सुद्धा असेल, त्यालाच तर आपण सॅम्पलिंग फ्रेम म्हणलो. आता ते सॅम्पलिंग फ्रेम आहे म्हणजे किती आहे, कोणते आहे आणि कुठे आहे हे तुम्हाला माहिती आहे. त्याची संख्या एकदा चेक करून घ्यायची की ए कॅटेगरीच्या लायब्ररीज इफ सपोज 40च आहे, मी हायपोथेटिकली बोलतोय मला हे आकडे माहिती नाही, पण जर ही संख्या कमी आहे तर त्यातनं तुम्ही सॅम्पलिंग नाही करायला पाहिजे. जर ती संख्या कमी असेल आणि तुम्ही जर तिथे पर्सनली अप्रोच करू शकत असाल तर त्या सगळ्यांचा समावेश करायला पाहिजे. आणि हे सॅम्पल साईजची चर्चा आहे की मी फोर्थ सेक्शन मध्ये पूर्ण कॉम्प्रिहेन्सिव्हली डिस्कस करतो आहे आजच्या सेशन मध्ये. सो वी विल गेट डाउन टू यस मॅडम. सर जैसे आपने बोला कि जब स्टैंडर्ड अवेलेबल है तो हमें एफ टेस्ट लगानी, जैसे मेरे टॉपिक में जैसे मुझे हाइट एंड वेट है न्यूट्रिशनल स्टेटस, तो सर इसके स्टैंडर्ड्स होते हैं अवेलेबल, तब क्या मुझे एफ टेस्ट लगाना होगा? मैडम एफ टेस्ट की चर्चा तो हमने नहीं की है. एफ स्टैंड्स फॉर फिशर्स टेस्ट और वो वैरियंसेस की टेस्ट होती है. मैंने जो अभी उल्लेख किया था वो सिर्फ जेड और टी का हमने उल्लेख किया था. और जेड जो है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, आपका सैंपल साइज 30 से ऊपर अगर है और आपके पास पॉपुलेशन के फिगर्स है, वो मीन है या फिर स्टैंडर्ड डेविएशन है, और अगर आपको स्टैंडर्ड को ऑब्जर्व्ड मीन के साथ कंपेयर करना, अभी आप दो क्वेश्चंस आया है तो मुझे लगता है मैंने दो मिनट बात कर लेनी चाहिए इस इश्यू पे कि जेड और टी को लेकर जो कन्फ्यूजन है, दो मिनट में कंज्यूम कर रहा हूँ. देखिए जेड टेस्ट और टी टेस्ट कब करते हैं, अभी मैडम जैसे टिम्बारे मैडम न्यूट्रिशन की है, इनके पास जैसे मैडम बोल रही है कि इनके पास स्टैंडर्ड्स अवेलेबल है, इफ सपोज ये बीएमआई इंडेक्स हो या फिर न्यूट्रिशन के एस्टिमेट्स हो, इनके फिगर्स इनके पास है स्टैंडर्ड्स. अभी ये जेड और टी ये कोई एक टेस्ट नहीं है, मैं फिर से बता रहा हूँ, ये हम लोग यूनिवेरिएट की, यूनि मीन सिंगल, ये भी मैं समझा देता हूँ, यूनिवेरिएट की टी टेस्ट और जेड टेस्ट, और ये भी इसमें फिर से दो फ्लेवर आते हैं, एक होता है मीन बेस और प्रोपोर्शन बेस. तो फिलहाल फॉर द टाइम बिंग मैम ने मुझे जो क्वेश्चन पूछा है वो मीन से ओरिएंटेड है, इसलिए अभी इफ सपोज वेट ये वेरिएबल है और आपने एक एज ग्रुप डिफाइंड एज ग्रुप इफ सपोज एडोलेसेंट्स का ग्रुप लिया है और उसमें एक स्टैंडर्ड आपके पास अवेलेबल है कि एडोलेसेंट का वेट आइडियली ये कुछ इफ सपोज 30 किलो, मुझे मालूम नहीं, मैं हाइपोथेटिकली जस्ट ले रहा हूँ, 30 केजी होना चाहिए आइडियली एक पर्टिकुलर एज ग्रुप के लिए एडोलेसेंट्स का. इफ सपोज हम लोग बात कर रहे हैं 14 से 16 के एज ग्रुप के लिए आइडियली 30 का वेट होना चाहिए. इसको हम लोग कहते हैं पॉपुलेशन मीन, जिसको रिफ्लेक्ट किया जाता है म्यू से. ये हो गया स्टैंडर्ड वैल्यू. अभी आपने इफ सपोज आप गोंदिया से है और आपने गोंदिया में इफ सपोज 500 स्टूडेंट्स का ये सर्वे किया है इस पर्टिकुलर एज ग्रुप का और आपने उनका वेट लिया हुआ है, वहां पे आप वेइंग मशीन लेके गए और आपके सामने आपने उनके वेट्स लिए और वो रिकॉर्ड भी कर लिए 500 लोगों के, तो ये 500 लोगों का वेट यूज करके आपने जो निकाला है वो है आपका सैंपल का मीन, जिसको रिफ्लेक्ट करते हैं एक्सपर्ट से. गॉट इट. अब ये पॉपुलेशन का मीन तो हमारे पास नोन है, ये है 30 केजी और इसका स्टैंडर्ड डेविएशन भी आपके पास सिग्मा जो है वो इफ सपोज 2.5 अवेलेबल है, 2.5 केजी ये अवेलेबल है. एक्स बार आपने खुद कैलकुलेट किया है और एक्स बार ये 500 का मीन जो आया है वो इफ सपोज आया है 33 केजी. अभी आपको ये चेक करना है कि ये अभी जो लग रहा है कि ये ओवरवेट है, क्योंकि स्टैंडर्ड तो 30 है और ये दिख रहा है 33, आंखों से दिख रहा है कि ये ओवरवेटेड है, पर ये डिफरेंस जो आ रहा 3 केजी का, ये सिग्निफिकेंट है या नहीं है ये जानने के लिए हम लोगों को टेस्ट एडमिनिस्टर करनी है कि ये जो 3 का डिफरेंस आ रहा है ये जस्ट बाय चांस आ रहा है या सही में सिग्निफिकेंट डिफरेंस है, ये चेक करने के लिए हम लोग हाइपोथेसिस टेस्टिंग करेंगे.
हमारे पास अभी अभी तक की जो चर्चा हुई है ये दो ऑप्शन है, तो अभी कौन सी यूज करनी चाहिए, टी टेस्ट करनी चाहिए या जेड टेस्ट? तो यहाँ पे रिकमेंडेशन है आपके जेड टेस्ट का, क्योंकि नॉन फिगर्स है पॉपुलेशन के, ये सैंपल साइज भी 30 से ऊपर है आपका, एन इज ग्रेटर देन 30, तो इस केस में आप जेड टेस्ट करेंगे। इफ सपोज आपके पास ये फिगर्स ही नहीं है आपके पास, क्योंकि हाइपोथेसिस टेस्टिंग में ये फिगर लगते हैं आपको, ये सिग्मा की वैल्यू सॉफ्टवेयर पूछेगा, ये सिग्मा की वैल्यू आपके पास है तो ही आप फीडिंग कर पाओगे, अगर नहीं है तो फिर हम इस टेस्ट पे जाएंगे। मेरे ख्याल से अभी कंफ्यूजन शायद दूर हो गया होगा आपका। यस सर, थैंक यू सर। ओके, सेकंड सेक्शन में जा रहे हैं हम लोग, नीड ऑफ सैम्पलिंग, जो आपके सिलेबस में भी लिखा गया है स्पष्ट शब्दों में। देखिए ये टारगेट पॉपुलेशन है कैपिटल एन, जो जनरली बहुत बड़ी संख्या में होती है, और ये है हमारा सैंपल स्मॉल एन, जो इसी का ही एक छोटा सा सेक्शन होता है। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं सैंपलिंग की जरूरत की है। अभी ये टारगेट पॉपुलेशन में जो लाखों में, हजारों में, लाखों में या फिर करोड़ में संख्या है, उन सब तक पहुंचना फिजिबल नहीं होता। यानी क्या, बहुत बार सेंसस सर्वे करना फिजिबल नहीं होता है। इस वक्त हम लोग क्या करते हैं, एक छोटा सा लॉट निकालते हैं और सिर्फ डेटा हम लोग इस पे कलेक्ट करते हैं। जैसे ये 7 लाख, अभी जो शुरू से आज सवेरे से एग्जाम्पल लेके चल रहे हाउसवाइफ का, ये 7 लाख है, तो पूरे 7 लाख के पास सिर्फ एक पीएचडी के रिसर्च प्रोजेक्ट के लिए जाना फिजिबल नहीं है। फिजिबल क्यों नहीं है, जस्ट बिकॉज ऑफ टाइम कंस्टेंट, कॉस्ट कंस्टेंट एंड एनर्जी कंस्टेंट एज वेल। टाइम बहुत ज्यादा चला जाएगा, आपके पास 5 साल का समय दिया गया है, 7 लाख का सर्वे एक आदमी ने करना टाइम कंज्यूम है और फिजिबल नहीं लगता है, प्रैक्टिकल नहीं लगता। इसलिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोगों ने 1000 का एक सैंपल पे ऑपरेट कर रहे हैं। गॉट इट? अभी अभी ये इसका हम लोग डेटा सिर्फ 1000 लोगों का कंप्यूट कर रहे हैं और इसका हम लोग मीन निकाल रहे हैं एक्स बार। और हम लोग क्या कहते हैं कि जैसे ये 240 रुपये आया था पहले सैंपल, ठीक है, मंथली मोबाइल बिल 240 रुपये, आपने 1000 का सर्वे करके ये फिगर लेके आए। अभी आप जब फाइंडिंग लिखते हो आपके थेसिस में, तब हम लोग क्या लिखते हैं कि मेरा जो 1000 का सैंपल है उसमें मुझे नागपुर सिटी के हाउसवाइफ्स का मंथली मोबाइल बिल 1000 लोगों का 240 रुपये दिखा, ऐसा नहीं लिखते हम लोग। हम लोग क्या बोलते हैं कि नागपुर सिटी में जितनी भी महिलाएं हैं उनका मंथली मोबाइल बिल 240 है। यानी यहाँ पे बात क्या हो रही है, आपने ये जो 240 हजार का निकाला हुआ है, इसको हम लोग बोल रहे हैं कि 1000 का इतना है इसलिए 7 लाख का भी इतना है। इसको कहते हैं जनरलाइजेशन या फिर एक्सट्रापोलेशन। और बेसिकली बेसिकली ये एक्सट्रापोलेशन जो है ये कितना एक्यूरेट है, अभी कि 1000 का इतना है तो 7 लाख का इतना ही है, हमने जनरलाइज कर दिया ये स्टेटमेंट को, पर उसको लगते हैं स्टैटिस्टिकल एविडेंसेस, और वो स्टैटिस्टिकल एविडेंसेस हम लोग देते हैं स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस निकाल के। स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस यानी क्या, तो ऑब्वियसली हाइपोथेसिस टेस्टिंग, टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस जो कहते हैं हम लोग, हाइपोथेसिस टेस्टिंग इसीलिए करते हैं कि ये बताने के लिए कि सैंपल के डिटेल्स ये है तो पॉपुलेशन के एस्टिमेटेड फिगर्स क्या है, वो बताने का या फिर उसको प्रूव करने का जो तरीका है वो है आपका टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस, जिसको हम लोग हमारी भाषा में हाइपोथेसिस टेस्टिंग कहते हैं। पर स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस में दो चीजें आती है, एक होता है टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस जिसको हाइपोथेसिस टेस्टिंग कहते हैं, और दूसरा होता है एस्टिमेशन का प्रोसेस। एस्टिमेशन का मतलब क्या है, अगर सैंपल का 240 आया है तो पॉपुलेशन का कितना है दो फिगर्स के बीच में बताइए, इसको कहते हैं लोअर क्रिटिकल लिमिट और इसको कहते हैं अपर क्रिटिकल लिमिट, और ये दो फिगर्स हम लोगों को कंप्यूट करनी होती है सॉफ्टवेयर से। और ये फिगर्स क्या होगी, ऑब्वियसली यहाँ पे है आपका एक्स बार जो अब भी आपने कंप्यूट किया है 240 रुपये, तो पॉपुलेशन का आपका 225 से 250 के बीच में कहीं पे, तो भी ये फिगर कंप्यूट करने की जो प्रोसेस है दैट इज व्हाट इज कॉल्ड एज एस्टिमेशन। तो हम लोगों को सैम्पलिंग जो है ये पूरे स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस जो प्रोसीजर है इसमें एक बेसिक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर देता है, सो दैट वी कैन जनरलाइज इट दैट टू इन ए स्टैटिस्टिकल मैनर।
ये प्लेटफॉर्म देने का काम सैम्पलिंग करता है, और सैम्पलिंग का इंपॉर्टेंस क्या है वो जानने की कोशिश कर रहे हैं। नीड ऑफ सैम्पलिंग, नीड ऑफ सैम्पलिंग क्या है, तो स्टैटिस्टिकल इंफरेंसेस निकालने के काम में सैंपल आता है। अभी और एक कॉन्टेक्स्ट थोड़ा सा मैं बता देता हूं आपको, ये क्लियर कर देता हूं पहले इसको। अभी थोड़ी देर पहले हम लोग चर्चा कर रहे थे पैरामेट्रिक नॉन पैरामेट्रिक। देखिए ये 1000 का सैंपल है, n इज इक्वल टू 1000। बाद में आपने आपका सैंपल मीन निकाल लिया, वो हो गया 240 रुपए, और फिर आपने इसका स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाल लिया, वो इफ सपोज आ गया 11 रुपए 50 पैसे। ओके, ये हो गए सैंपल के फिगर्स जो आपने कंप्यूट किए हैं सैंपल सर्वे करके 1000 लोगों का। अभी अगर मैं सैंपल सर्वे ना करते हुए पॉपुलेशन का सर्वे करता हूं, तो ये फिगर्स कैपिटल एन इज इक्वल टू 7 लाख हो जाएगा। इसका अपना एक मीन आएगा जिसको हम लोग डिनोट करते हैं म्यू से, यहाँ पे कुछ तो भी फिगर आएगा। और तीसरा होगा पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन जो है सिग्मा, वो यहाँ पे कुछ तो भी रहेगा। अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं सैंपल साइज, मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन, ये दोनों चीजें हम दो लेवल्स पे निकाल सकते हैं, एक सैंपल लेवल पे और दूसरा पॉपुलेशन के लेवल पे। जब हम लोग मीन स्टैंडर्ड डेविएशन, यहाँ पे परसेंटेज भी निकाल सकते हैं आप, और सैंपल साइज, इसका उल्लेख जब आप सैंपल के सेंस में कर रहे हो तो इसको कहा जाता है सैंपल स्टैटिस्टिक्स। सैंपल स्टैटिस्टिक्स, और आपको याद दिला देता हूं कि हम लोग स्टैटिस्टिक्स ये एक सब्जेक्ट मानते हैं, बराबर है। हमारा डेटा कलेक्ट होने के बाद हम लोग स्टैटिस्टिकल एनालिसिस करते हैं, उसका मतलब शायद आज आपको समझ में आया होगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम लोग सैंपल सर्वे करते हैं, और सैंपल सर्वे करने के बाद एनालिसिस करके हम लोग ये फिगर्स ही तो डिड्यूस करते हैं, और इन्हीं फिगर को स्टैटिस्टिक्स कहा जाता है। इसलिए ये प्रोसीजर को स्टैटिस्टिकल एनालिसिस ऐसा कहा जाता है। यही अगर आप पॉपुलेशन लेवल पे करोगे तो पॉपुलेशन का मीन, पॉपुलेशन का स्टैंडर्ड डेविएशन, पॉपुलेशन का साइज, पॉपुलेशन के परसेंटेजेस, इनको कहा जाता है पॉपुलेशन के पैरामीटर्स। पॉपुलेशन के पैरामीटर्स। और अभी थोड़ी देर पहले एक चर्चा हमारी ये चल रही थी कि आपके हाइपोथेसिस टेस्ट जो होती है वो फिर से ये अलग अलग क्लासिफिकेशन है हाइपोथेसिस टेस्टिंग का। अभी टी टेस्ट, जेड टेस्ट मैंने बताया आपको एक कॉन्टेक्स्ट, अभी बता रहा हूं मैं दूसरा कॉन्टेक्स्ट, पैरामेट्रिक और नॉन पैरामेट्रिक। पैरामेट्रिक ये प्यारा ये वर्ड से, पैरामीटर ये वर्ड से बना है, और पैरामीटर अभी मैंने आपको मतलब समझाया, जिसमें हमारे पास आपका सिग्मा और परसेंटेज, इनको पॉपुलेशन के पैरामीटर्स कहा जाता है। इसका साफ सिंपल सा मतलब ये है कि आप हाइपोथेसिस टेस्ट जब करोगे, उस वक्त जब आप एक तो मीन या फिर स्टैंडर्ड डेविएशन इसका उपयोग करके जब हाइपोथेसिस टेस्ट करोगे तो उस टेस्ट को पैरामेट्रिक टेस्ट कहते हैं। जब आप मीन स्टैंडर्ड डेविएशन परसेंटेज, मैं फिर से एक बार रिपीट कर रहा हूं, मीन स्टैंडर्ड डेविएशन और परसेंटेज, स्टैंडर्ड डेविएशन यानी वरायंस भी होता है ना, आपको मालूम होगा स्टैंडर्ड डेविएशन का ही स्क्वायर कर देते तो वरायंस, मीन स्टैंडर्ड डेविएशन वरायंस परसेंटेज, ये अगर आप हाइपोथेसिस टेस्ट करते वक्त यूज कर रहे हो तो वो जो टेस्ट होगी उसको पैरामेट्रिक टेस्ट कहते हैं। आप हाइपोथेसिस टेस्ट कर रहे हो पर आप ये यूज नहीं कर रहे हो तो उस वक्त जो टेस्ट आप करोगे उसको नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट कहा जाता है। अभी पैरामेट्रिक टेस्ट की जो एग्जांपल्स है, टी टेस्ट, जेड टेस्ट, हमारे पास अभी जो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया उसमें मीन भी था, स्टैंडर्ड डेविएशन भी था,
मीन आ गया तो स्टैंडर्ड डेविएशन मिल ही जाता है, उसमें कोई शंका ही नहीं है। या फिर परसेंटेज, ये अगर आप यूज कर रहे हो तो वो पैरामेट्रिक, टी टेस्ट, जेड टेस्ट, एनोवा, या फिर अभी मैडम ने एफ टेस्ट का उल्लेख किया था, फिशर्स टेस्ट, जो वरायंसेस की टेस्ट ही है एक्चुअली। ओके, उसके बाद आपका कार्ल पियर्सन की टेस्ट, टेस्ट ऑफ सिग्निफिकेंस जिसको कहते हैं, रिग्रेशन एनालिसिस जो आप करते हो, ये सब जो प्रकार है ये है आपके पैरामेट्रिक टेस्ट के। क्योंकि इन सब में जनरली हम लोग ये यूज करते हैं, नॉन पैरामेट्रिक में हम लोग ये यूज नहीं करते हैं, मीन स्टैंडर्ड डेविएशन या फिर वेरिएंस, और फिर भी हाइपोथेसिस टेस्ट करते हैं। इसके जो कुछ एग्जांपल्स है वो है प्रीडोमिनेंटली बहुत ज्यादा पॉपुलर टेस्ट, वो है काई स्क्वायर, बाद में मैन विटनी यू टेस्ट आती है, देन विलकॉक्सन साइंड रैंक टेस्ट, या फिर क्रुस्कल वैलिस टेस्ट। ये कुछ पॉपुलर एग्जांपल्स है आपके नॉन पैरामेट्रिक के। और नॉन पैरामेट्रिक में डेटा कौन सा होता है, हमारे पास यहाँ डेटा होता है कैटेगोरिकल, मेल फीमेल, मैरिड अनमैरिड, इसका कैटेगोरिकल डेटा अगर आपके पास है और ये डेटा आपके पास काउंटेड फॉर्म में है और आपके पास कॉन्टिंजेंसी टेबल आपने बनाया है, जिसको क्रॉस टेबल भी कहते हैं, आपने क्रॉस टेबल बनाया हुआ है तो उस वक्त ये टेस्ट लगती है। पर आपके पास एक्स और वाई, इसमें आपके पास नंबर में डेटा है एक्स और वाई का, तो उस वक्त जो होगा यहाँ पे मीन निकल जाएगा ऑब्वियसली नीचे में, क्योंकि ये नंबर नंबर है, इसके नीचे मीन मिल जाएगा आपको। जब भी मीन मिलेगा तो स्टैंडर्ड डेविएशन भी मिल जाएगा। इस प्रकार से अगर आपके पास डेटा है तो फिर पैरामेट्रिक टेस्ट, अगर वैसा डेटा नहीं है, काउंटेड है, कैटेगोरिकल फॉर्म में है, क्रॉस टेबल्स बने हैं, जैसे मेरे पास इस तरीके का डेटा है, मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं इसको, मेरे पास इफ सपोज मेल फीमेल टोटल, और यहां पे इफ सपोज ये आईक्यू लेवल को लेके स्टडी है कोई, ओके आईक्यू लेवल को लेके स्टडी है, और यहां पे मैं बोल रहा हूँ लो आईक्यू लेवल, एवरेज आईक्यू लेवल और हाई आईक्यू लेवल, और मेरा सैंपल है इफ सपोज 500 का, 500 का ब्रेकअप आपने 250 मेल 250 फीमेल इस तरीके से किया है। अभी आपने आईक्यू टेस्ट एडमिनिस्टर कर लिया और वो स्कोर कैलकुलेट कर लिया, फिर आप देख रहे हो कि मेल लो आईक्यू लेवल वाले कितने हैं, मेल सॉरी ये यहाँ पे हाई होना चाहिए और ये टोटल है एक्चुअली, ये 250 में से 110, फिर एवरेज आईक्यू लेवल वाले इफ सपोज 90 और हाई आईक्यू लेवल वाले 300। इस प्रकार से आपके पास अगर डेटा, इसको कॉन्टिंजेंसी टेबल करते हैं, तो इस वक्त हम लोग का स्क्वायर करते हैं, यहाँ पे ना ही मीन मिल रहा है आपको, ना ही स्टैंडर्ड डेविएशन मिल रहा है, यहाँ पे आपके पास काउंट्स है, मेल लो आईक्यू लेवल वाले कितने, मेल एवरेज आईक्यू लेवल वाले कितने, जब काउंटेड फॉर्म में डेटा होगा, काउंटेड फॉर्म में क्रॉस टेबुलेशन, उस वक्त हम लोग नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट करते हैं। एक तो नॉन पैरामेट्रिक दो चीजें आती है, काउंटेड डेटा या फिर दूसरा रैंक ऑर्डर डेटा, रैंक वाला डेटा, रैंक ऑर्डर डेटा, तो उस वक्त हम लोग नॉन पैरामेट्रिक करते। फिर से और एक उसमें क्राइटेरिया ये होता है पैरामेट्रिक नॉन पैरामेट्रिक में कि आपका डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है या नहीं है। आपका डेटा नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब है कि आपके डेटा का प्लॉट अगर ऐसा आता है, ओके तो इसको नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड करते हैं। अगर ये आपका डेटा प्लॉट करने के बाद ये अगर इस तरीके से आ रहा है या फिर ये इस तरीके से आ रहा है, तो इसको हम लोग नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा कहते हैं। अगर नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो पैरामेट्रिक, और नॉट नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है तो नॉन पैरामेट्रिक। ये कुछ क्राइटेरियाज है, पर मेरा हाइपोथेसिस टेस्टिंग ये टॉपिक नहीं है,
ये जस्ट चर्चा चल रही थी इसलिए मैंने जस्ट थोड़ा सा क्लियर कर दिया मेरी तरफ से कि सैम्पलिंग का नॉलेज होना क्यों जरूरी है, नीड ऑफ सैम्पलिंग, ये सेक्शन के साथ मैं डील कर रहा था. सो दिस इज द बॉटम लाइन, सैम्पलिंग प्रोवाइड्स अ फाउंडेशन टू इन्फरेंशियल स्टैटिस्टिक्स. यानी क्या इन्फरेंशियल का मैंने मतलब समझा दिया आपको, हाइपोथेसिस टेस्टिंग करने के लिए सैम्पलिंग एक बेसिक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है, क्योंकि सैंपल का डेटा यूज करके हम लोग पॉपुलेशन के बारे में जब इन्फरेंसेस निकालते हैं तो वो इन्फरेंसेस डिड्यूस करने के लिए सैम्पलिंग जरूरी है. दिस इज द बॉटम लाइन, दिस इज द नीड ऑफ सैम्पलिंग एंड दीज आर द थ्री ऑब्वियस रीजंस कि सैम्पलिंग करते क्यों है, पैसे बचते हैं, टाइम बचता है और एक्यूरेसी भी मिल जाती है जब आप सैम्पलिंग के प्रिंसिपल्स फॉलो करते हो. इसको लेके कुछ क्वेश्चंस होंगे तो पूछ लीजिए, फिर मैं नेक्स्ट सेक्शन में मूव होता हूँ. क्वेश्चंस है कुछ इसको लेके? ओके, मैं चाय शॉट टेस्ट वगैरह. एक्सक्यूज मी सर. हाँ मैडम. काय स्कोर टेस्ट वगैरह तुम्ही आम्हाला काढायला दाखवणार आहे? नहीं, माझं आज सेशन संपतात आहे, माझं आज मला सॅम्पलिंग बद्दल बोलायचं आहे आणि काय स्क्वेअर टेस्ट वगैरे तुमचं जे अनालिसिस ज्या फॅकल्टी शिकवतील तुम्हाला त्या फॅकल्टीज कव्हर करतील हा पार्ट. ओके सर. सर 5 मिनिटचा ब्रेक घ्यायचा. हे दोन प्रिन्सिपल्स आहे फक्त, दोन स्लाइड्स हे कव्हर करून घेतो. ओके ओके सर, चालेल. म्हणजे हा इंट्रोडक्शन वाला पार्ट माझा संपून जातो, मग सॅम्पल साइज डिटर्मिनेशन आणि टेक्निक्स हे ब्रेकच्या नंतर कव्हर करतो. ठीक आहे सर, चालेल, कंटिन्यू. सो वी आर ऑन टू सेक्शन नंबर 3 नाउ. तो यहाँ पे दो प्रिंसिपल्स जानने की कोशिश कर रहे हैं. पहले प्रिंसिपल्स यानी क्या वो समझा देता हूँ. प्रिंसिपल यानी क्या, ये थंब रूल है कि आपको अगर स्टैटिस्टिक्स बहुत नहीं समझता है और आप चाहते हो कि आप रिसर्च की क्वालिटी भी बेहतर अचीव करना चाहते हो तो फिर आप सीधा सीधा रूल्स फॉलो करिए. स्टैटिस्टिक्स में रूल्स बने हैं, वो रूल्स फॉलो करेंगे तो फिर आपका एक्यूरेसी आ जाता है रिजल्ट्स में. तो बस सैम्पलिंग को लेके दो रूल्स बताने की कोशिश कर रहा हूँ, जो आप फॉलो करोगे तो शायद आपने जो सैम्पलिंग किया हुआ है वो सही है, ये जस्टिफाई हो जाएगा. तो मैं दो प्रिंसिपल्स आपको अवगत करा रहा हूँ. पहला प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ स्टैटिस्टिकल रेगुलरिटी. इसमें कुछ चीजें हाईलाइट ऑलरेडी मैंने करके रखी है. ये प्रिंसिपल ये कहता है कि आपका सैंपल साइज अगर मॉडरेटली लार्ज है, आपका सैंपल साइज अगर मॉडरेटली लार्ज है, मैं एन की बात कर रहा हूं सैंपल साइज, और आपने सैंपल का सिलेक्शन रैंडम तरीके से किया है तो फिर आपके रिजल्ट जो है वो सही आ जाते हैं. में सिंपल सा प्रिंसिपल है. इनका कहना यह है कि आपने सैंपल का साइज मॉडरेट लिया है, मॉडरेट का मतलब है ना ही बहुत छोटा और ना ही बहुत बड़ा, और आपने सैंपल का सिलेक्शन अनबायस तरीके से किया है कि आपने अपना डिस्क्रिशन या फिर बायस यूज ना करते हुए रैंडम तरीके से एक प्रॉपर आपने अपॉर्चुनिटी दी है टारगेट पॉपुलेशन में जितने भी एलिमेंट्स है उनको कि उनका समावेश आपके सैंपल में हो जाए तो फिर आपके रिजल्ट सही आ जाते हैं. अब ये मॉडरेट यानी क्या, ये मैं ब्रेक के बाद समझा रहा हूँ जब हम लोग सैंपल साइज डिटर्मिनेशन की बात करेंगे. तो ये पहला प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ स्टैटिस्टिकल रेगुलरिटी, और दूसरा प्रिंसिपल है प्रिंसिपल ऑफ इनर्शिया ऑफ लार्ज सैंपल. सिंपल सा प्रिंसिपल है, ये क्या कह रहा है कि जैसे जैसे आप सैंपल साइज बढ़ाओगे, जैसे आप सैंपल साइज बढ़ाओगे आपके रिजल्ट्स जो है वो सही आएंगे, यानी आपका स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस जो है वो ज्यादा एक्यूरेट और स्टेबल आएगा. सिंपल है, एन अगर आप 100 पे काम कर रहे हो तो जो भी एक्स बार आएगा वो, और ये आप जैसे जैसे बढ़ा रहे हो 200, 300, 500, 1000, जैसे जैसे आप ये सैंपल साइज बढ़ाते जाओगे ये एक्स बार एक्यूरेट आना शुरू हो जाता है. दिस इज द सिंपल प्रिंसिपल. ओके, सो विद दिस कपल ऑफ स्लाइड्स आई एम टेकिंग अ स्मॉल ब्रेक. इसको ये दो प्रिंसिपल्स को लेके कुछ क्वेश्चन होंगे तो पूछ लीजिए,
फिर मैं नेक्स्ट सेक्शन में ब्रेक के बाद हम लोग डिस्कस करते हैं. मैडम ब्रेक घेता येईल आपल्याला एक. हेलो, आई एम ऑडिबल? यस मैडम, यू आर ऑडिबल. जस्ट बी अटेंटिव फॉर योर अटेंडेंस. मैं नाम लेती हूँ, आप लोगों को अटेंडेंस देनी है. नीलम शुक्ला,
नीलम शुक्ला, पूनम लांबट, पूनम लांबट, पूनम लांबट मैडम, प्रेजेंट मैम, ओके, माधुरी शेळके, माधुरी शेळके, प्लीज गिव योर अटेंडेंस माधुरी शेळके. अमरदीप रामटेके, प्रेजेंट मैम. राशि गुप्ता, प्रेजेंट मैम. अजय गंगारे, ओके. तन्मय गुप्ता, प्रेजेंट मैम. ऋतुजा जोशी, एक्सक्यूज मी मैम. हाँ, माधुरी शेळके. यस यस, ओके. ऋतुजा जोशी, कांचन कोलानी, प्रेजेंट मैम. नेहा ठोसर, प्रेजेंट मैम. तेजेश, तेजेश्वरी टेमरे, यस मैम. दीपक शंभरकर, दीपक शंभरकर, भूमेंद्र खांडेकर, प्रेजेंट मैम. बंडू कडू, अजय गंगारे, प्रेजेंट. यस मैडम. हो सर, मी तुमचं चॅट बॉक्स मध्ये बघितलं, प्रेजेंट आहात. हो हां, हो. बंडू कडू, यस मैडम. रोहन गुप्ता, नैना पीटर्स, प्रेजेंट मैम. शिल्पा हिरे खान, प्रेजेंट मैम. अपूर्वा वसे, प्रेजेंट मैम. ज्योत्सना वाकुडे, प्रेजेंट मैम. मंजुषा मामिलवार, मंजुषा मामिलवार, कंचन अर्तानी, प्रेजेंट मैम. प्रेजेंट मैम. स्वाती ताकसंडे, प्रेजेंट मैम. पूजा स्वामी, अनुप ठाकरे, प्रेजेंट. पूजा स्वामी प्रेजेंट. अपूर्वा फुलादी, प्रेजेंट मैम. दामशील गजबिये, सराफ सिद्दीकी, प्रेजेंट मैम. मेघा रोहनडाले, श्रेया ओक, समीर पडोळे, मैम श्रेया ओक प्रेजेंट मैम, आई वाज म्यूटेड एक्चुअली. समीर पडोळे प्रेजेंट. सोनल अडमणे, एक्सक्यूज मी मैम, सोनल अडमणे प्रेजेंट मैम. रूपाली वाघमारे, प्रेजेंट मैम. मोहन रतकंटीवार, यस मैम. मोनाली वाघ, यस मैम. यस सिद्धार्थ वाकुडे, हर्षा सोनने, यस मैम. संपदा हस्तक, प्रेजेंट मैम. मनशी जीवनकर, प्रेजेंट मैम. शिल्पा सोनटक्के, क्लाइज प्रेजेंट. अमीना अली, प्रेजेंट मैम. उमेश चौहान, उमेश चौहान. मिलिंद शेंडे, मैडम प्रेजेंट. मैडम उमेश चौहान, मैम. श्रेया प्रेजेंट मैम, ओके. मिलिंद शेंडे, मैडम. उमेश चौहान भी प्रेजेंट मैडम, मैम. श्रेया प्रेजेंट. मिलिंद शेंडे, अमोल गुप्ता, मैम. सुजुता जोशी बोलते है. हेलो मैडम, केली मी मार्क केली अटेंडन्स. मिलिंद मैडम, मैडम माझी, मैडम उमेश चव्हाण.
झालंय सर झालंय. हॅलो अमोल गुमा. हा मॅडम, थँक्यू मॅडम. हॅलो मॅम. अमोल गुमा आहे. हॅलो शिल्पा सोनटक्के प्रेझेंट आहे. थँक्यू. अमोल घुमाडे. रुजुता जोशी बोलते. हॅलो माईक सुरू आहे की कळत नाही. बोला बोला बोला. हा मॅडम, माझा ऍक्च्युली माईक हँग झाला होता, तर मी आता लॅपटॉप मधून परत केलं आहे. माझं आय थिंक नाव गेलं तेव्हा. ठीक आहे. हॅलो. येस मॅडम, आय हॅव मार्क युअर अटेंडन्स. ओके मॅम, ठीक आहे, थँक्यू. मिलिंद शेंडे. अमोल घुमाडे. Amol Gumade, you are there in the meeting. Please unmute and give your attendance. Sagar Trivedi. Present ma'am. Bhagyashri Kokate. Bhagyashri Kokate. Suhas Daswadikar. Present ma'am. Swati Dhenkula. Present ma'am. Akshay Shende. Present ma'am. Mohini Vairagade. संध्या यादव. यस मैम. ओके, चार पांच लोग अब्सेंट है. उनका एक दिन की अब्सेंटी मतलब उनको अगले इसमें कवर करना पड़ेगा उतना, सिक्स आवर्स. आशीष जल्दी से प्लीज स्टार्ट. एम मिश्रा इज प्रेजेंट. यस. प्रीति मैडम. यस मैडम, मला एक क्वेश्चन असा होता की हे जे पीपीटी आहे, काय नाव आहे, कोण बोलतंय? समीर, समीर पडवळे बोलतोय मी. हा हा. हा, ती जी पीपीटी आहे, ती पीपीटी नेमकी कशावर बनवायची आहे मॅडम? तुमचा जो रजिस्टर्ड टॉपिक आहे, तुम्ही इंस्ट्रक्शनचे ड्रेस नव्हते का सर? आज मी सेमिनारचा टाइम टेबल मी आज लावला आहे. बुधवारपासून तुमचे सेमिनार आहे, अँड टुडे यू आर आस्किंग अबाउट ऑन विच टॉपिक यू आर गोइंग टू प्रिपेअर अ पीपीटी. यू आर रजिस्टर्ड टॉपिक ऑर द टॉपिक कंप्लीट टॉपिक पे प्रेजेंट कर सकते हैं, सिनॉप्सिस पे प्रेजेंट कर सकते हैं, और द चैप्टर ऑफ दैट पर्टिकुलर टॉपिक. But it should be related okay. to your registered topic. Okay. Okay, ma'am. You have to prepare 10 minutes PPT and on that you have to prepare 15 to 20 pages of report. Report okay. submission ki deadline shayad 30 tarikh di hai maine, aur PPT submission kal ki last date hai. Okay. Okay, ma'am. Okay. मॅडम, रुजुता जोशी बोलते. मला फक्त कन्फर्म करत होतं की माझा अटेंडन्स लागलाय की नाही. येस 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 झालंय ना. हा ठीक आहे, थँक्यू. आशिष सर प्लीज कन्फर्म करणार. हॅलो प्रीती मॅम. येस मॅम, दिस इज कंचन अर्तानी. मॅम माइंड इज प्रेझेंट नो? येस. ओके मॅम, थँक्यू मॅम. नाउ जस्ट फोकस ऑन युअर लेक्चर्स. ठीक आहे आशिष सर. येस कंटिन्यू. थँक्यू. Well, we'll continue with our discussions.